हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हो? आई होप आप लोग बढ़िया होगे। तो आज का ब्लॉग है बहुत इंटरेस्ट। आई होप आप लोग को मज़ा आए। तो आज हम लोग जा रहे हैं गाड़ी सर्विसिंग करवाए। जो ये गाड़ी है वो बिट्टू भाई है, मेरा छोटा भाई। ये भी साथ जा रहा है, यही ड्राइव करेगा, मैं वीडियो बनाऊंगा। तो इसी गाड़ी को हम लोग ले जा रहे हैं हाटा। इसी बाइक का सर्विस होगा। तो चलो एंजॉय करो वीडियो को, बने रहो ऐसे ही साथ में। आप लोग देख सकते हो, यही बंदा है, इस गाड़ी का ड्राइवर है, यही चलाता है। तो इस गाड़ी का क्या हुलिया बना रखा है जवान। आप लोग देखो देखो, अभी पता नहीं किससे बातें कर रहा है। अबे भाई चल ओए। देखो अभी तक नहीं मान रहा है, देखो। तो ये यार ब्रेक व्रेक कदम नहीं लग रहा है, देखो एकदम लूज है, सब कुछ लूज है। इसी का सर्विस होगा। तो बस एंजॉय करो आप लोग वीडियो। चलो लेट्स गो। हम लोग पहुँच चुके हैं। तो बाइक है, यही दुकान है, भाई इधर खड़ा है। तो अब इसकी सर्विसिंग होगी। तो बस आप लोग देखो, हम लोग का बाइक बनना स्टार्ट हो गया है। आप लोग देख सकते हो, बिट्टू इधर बैठा है, भैया बाइक बना रहे हैं। अब देखते हैं कितना समय लगता है यहाँ पे। फाइनली हम लोग की गाड़ी बन चुकी है। देखो आप लोग, खड़ी हो गई है इधर। अभी इसकी आवाज़ मैं सुना रहा हूँ आप लोग को। इसकी आवाज़ सुनो आप लोग। एकदम मस्त हो गई। अब चल रहे हैं हम लोग घर। आप देख रहे हैं इसको चला करके कैसे मतलब चलती है। फिर तब तो आप लोग को वीडियो अच्छा लगे हो, चैनल को सब्सक्राइब करो, लाइक करो और कमेंट बताओ कैसा था कैसा नहीं था। राम राम।